एक ठंडी शाम थी। गली के कोने में एक छोटा पपी डॉग भूखा बैठा था। उसके पास ही एक बिल्ली भी थी जो कभी किसी घर की प्यारी थी, पर अब अकेली छोड़ दी गई। दोनों की आंखों में दर्द और इंतजार था। पपी अपनी पूंछ हिलाकर दोस्ती दिखता, बिल्ली धीरे से उसके पास आकर बैठ जाती। बारिश शुरू हो गई। दोनों एक हाई कार्टन के नीचे छुप गए। ना खाना था, ना सहारा, सिर्फ एक दूसरे का साथ। उस रात दोस्ती ने उनकी ठंड और भूख से ज्यादा उनका दुख बांट लिया।